हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज जैसा कि आप देख सकते हैं ये पीसी के कंपोनेंट्स रखे हैं, तो हम लोग करने वाले हैं एक पीसी असेंबल है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा गाइस, और काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलेगी आपको इस चैनल पे आज। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं हमने जो प्रोसेसर यूज़ किया है वो है Ryzen 5 5600G, जो कि ग्राफिक कार्ड्स के साथ आता है। ग्राफिक कार्ड्स इनबिल्ड है इसके अंदर। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं 5600G प्रोसेसर है। ठीक है, और इसमें ग्राफिक कार्ड्स जो है वो बिल्ट इन है। यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं बिल्ट इन ग्राफिक कार्ड्स के साथ आता है। तो हम इसमें ग्राफिक कार्ड यूज़ अभी नहीं कर रहे हैं। ठीक है, और 35,000 हमारा बजट है। 35,000 में मैं पूरा गेमिंग पीसी बिल्ड करके दिखाऊंगा, लाइव स्ट्रीमिंग भी करके दिखाऊंगा। लाइव स्ट्रीमिंग भी हम इससे कर पाएंगे कि नहीं वो भी देख लेंगे। ठीक है, और बाकी देखो प्रोसेसर जो है वो अनबॉक्स करते हैं। ठीक है, एक एक करके हम सारे कंपोनेंट्स को अनबॉक्स करेंगे यहीं पे। गाइस, ये है हमारा इसमें प्रोसेसर। ठीक है, तो हम यहाँ पे रख लेते हैं। और ये है इसका फ़ैन, कूलिंग फ़ैन। बाकी ये इसका कोई यूज़ नहीं है। अब बात करते हैं हम मदरबोर्ड की। तो मदरबोर्ड जो हमने यूज़ किया है वो किया है B450M DS3H वाईफाई वाला। ये याद रखना गाइस, वाईफाई है इसमें। और जो एक यही मदरबोर्ड आता है B450M DS3H विदाउट वाईफाई भी आता है, वो 1,000 रुपये सस्ता है। हमने वो नहीं लिया है। ठीक है, अलग से वाईफाई लगाओ और उसके बाद वो ख़राब हो जाता है या स्पीड उतनी अच्छी नहीं आती है। उससे अच्छा है कि 1,000 रुपये पे करने के बाद वाईफाई इनबिल्ड इसमें हम ले सकते हैं इसी वाले मदरबोर्ड में। ठीक है, तो ये मदरबोर्ड काफ़ी अच्छा है, इसको भी चलो अनबॉक्स कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं सारा सामान सील पैक्ड है। मैं आपके सामने ही अनबॉक्स कर रहा हूँ सब कुछ। ठीक है, तो ये अपना मदरबोर्ड है, ये आप देख सकते हैं पूरा पैक्ड है। ठीक है, इसको हम अभी फ़िलहाल यहाँ पर रख लेते हैं। चलो, अब बात करेंगे हम पावर सप्लाई की गाइस। तो हमने पावर सप्लाई जो यूज़ की है वो की है गीगाबाइट की P450B 450 वाट। ठीक है, बहुत अच्छी पावर सप्लाई है। आगे आप अगर ग्राफिक कार्ड भी लगाते हैं पीसी में तो कोई इशू नहीं रहेगा। आप आराम से एक मीडियम साइज़ का ग्राफिक कार्ड आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। 4 GB का GT 1650 जो आता है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, गीगाबाइट की पावर सप्लाई है। तो इसको भी अनबॉक्स कर देते हैं। चलो, फोर 450 वाट की है ये। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं इसका ये पावर केबल है। और ये है हमारा SMPS। ये थोड़ी महंगी आती है गाइज औरों से, बट मैं उसके लिए रिकमेंड करूँगा जो आगे अपना पीसी जो है उसको अच्छा और उसमें कुछ और कंपोनेंट ऐड करने वाले हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है ये। ठीक है, कुछ ग्राफिक कार्ड्स वगैरह अगर आप बाद में ऐड करेंगे तो उसके लिए सही रहेगा। ठीक है, बाद में आपको वो रिप्लेस नहीं करनी पड़ेगी, यही आपकी काम कर जाएगी। ठीक है, तो इसको भी हम साइड में रख देते हैं पावर सप्लाई को। तो ये माउस कीबोर्ड तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने HP का यूज़ किया है माउस, और कीबोर्ड जो है वो यूज़ किया है। आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं कीबोर्ड तो। ठीक है, तो अभी हम बात करते हैं रैम की। तो जो रैम मैंने यूज़ की है वो है XPG D30 8 GB की रैम है। ठीक है, 8 GB की रैम हमने अभी यूज़ की है। इसको भी चलो अनबॉक्स कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस, सारा सामान सील्ड पैक है। ठीक है, आपके सामने ही मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ हर चीज़ की। मैंने कहाँ से ऑर्डर किया है, कैसे मंगाया है, वो भी मैं सब आपको बताऊँगा। सो गाइस, रैम 8 GB XPG की। ठीक है,
XPG की रैम हम यूज़ कर रहे हैं, 8 GB रैम अभी फ़िलहाल यूज़ कर रहे हैं। बाद में हम इसको 16 GB में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, 8 GB और ले लेंगे अगर हमें कम लगेगी, तो हमें लगेगा कि नहीं हमारा सिस्टम को रिक्वायरमेंट है और एक और रैम की, तो हम 8 GB की एक रैम और लगा लेंगे और हमारा सिस्टम जो है वो 16 GB हो जाएगा उसके ऊपर, ठीक है। तो अभी SSD की बात करें तो SSD मैंने यूज़ की है किंगस्टन की 500 GB की, ठीक है, NV2 किंगस्टन की है और 500 GB की ये जो है हमारी SSD है। इसको भी चलो अनबॉक्स कर लेते हैं। तो गाइस ये है हमारी SSD। हार्ड डिस्क हम यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि 500 GB SSD इनफ है, ठीक है। तो गाइस अब करते हैं चलो PC असेंबल, ठीक है। सो गाइस और बात करें कैबिनेट की, तो कैबिनेट जो हमने यूज़ किया है वो आप देख सकते हैं गैलेक्स का, ठीक है, रेवोल्यूशन 02 वाइट कलर वाला हमने यूज़ किया है। तो ये आप देख सकते हैं, इस टाइप का कुछ हमारा ये कैबिनेट रहेगा, ठीक है, गैलेक्स का, ठीक है, रेवोल्यूशन 02। इसमें फ़ैन जो दिया हुआ है वो एक ही दिया हुआ है, RGB फ़ैन है, ठीक है। बाकी RGB लाइट्स यहाँ पे दी गई हैं। अभी हम आपको असेंबल करके और चला के दिखाएंगे, उसके बाद आप देखना इसका लुक कैसा आता है। सो गाइज़ ये हो चुका है हमारा PC असेंबल RGB फ़ैन के साथ, एक RGB फ़ैन और सामने से लाइटिंग दी हुई है इसमें, ठीक है, सामने लाइटिंग दी हुई है, एक RGB फ़ैन दिया हुआ है। तो ये असेंबल हो चुका है हमारा PC। तो आप बता सकते हैं मुझे कैसा लग रहा है ये PC। और इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो मैंने जो इसके कंपोनेंट्स हैं वो अमेज़ॉन से ऑर्डर किए हैं, एक एक कंपोनेंट अमेज़ॉन से ऑर्डर करके मैंने खुद असेंबल किया है इसको, ठीक है। तो आप मुझे बता सकते हैं कैसा PC लग रहा है ये अभी, और लुक वगैरह इसका कैसा है। और परफॉर्मेंस की बात करें तो परफॉर्मेंस में काफ़ी अच्छी है इसकी, स्ट्रीमिंग की है मैंने इससे, ठीक है, यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीमिंग काफ़ी अच्छी हो रही है। और बाकी गेम्स की बात करूँ तो गेम्स इसमें मैं अगर आप चाहते हैं तो मैं इसमें गेम्स डाल के और इसको खेल के दिखा दूँगा आपको, ठीक है। वैसे इसमें प्रॉपर गेमिंग PC है ये, इसमें कोई इशू नहीं है, गेम इसमें चलेंगे आराम से। बट आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए मुझे कि अगर मैं इसकी गेमिंग की परफॉर्मेंस अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं गेमिंग की परफॉर्मेंस भी इसकी दिखा दूँगा, ओके। तो विंडोज़ 10 के साथ ये PC मैंने असेंबल किया है, विंडोज़ 10 इसमें इंस्टॉल किया मैंने। 30,000 में ये पड़ा है मुझे, एक एक कंपोनेंट मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया है और खुद असेंबल किया है, ओके। 30,000 का कंप्लीट बिल्ड मुझे ये पड़ा है, ओके। तो इसी टाइप की और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने के लिए आप प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, बाय।